मुर्गे शोर करते हैं। ये सुबह के वक्त तो शोर करते हैं, लेकिन दिन में 12 से 15 वक्त शोर करते हैं। हम इनके शोर को तो बिल्कुल बंद नहीं कर सकते, लेकिन इनकी आवाज़ को कम कर सकते हैं। इनकी आवाज़ को कम करने का एक तरीका रोस्टर कॉलर है। इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताएंगे। जो दोस्त नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप एक रोस्टर कॉलर ले लें, जैसा कि आप शक्ल में देख रहे हैं इस तरह का होता है, और ये आप उसको गले पे चढ़ा दें। तो इससे उसकी जो आवाज़ है वो कम हो जाएगी। जो जैसे बोलेगा तो आवाज़ कम निकलेगी, हवा कम निकलेगी तो आवाज़ कम होगी, और ये आप खुद भी बना सकते हैं। अब आपने कॉलर को मुर्गे के गर्दन के बाहर चढ़ा देना है, जैसा कि आप शक्ल में देख रहे हैं। एक चीज़ का ख्याल रखना है कि कॉलर ज़्यादा टाइट ना हो, और इसको चेक करने के लिए आपकी जो छोटी उंगली है ये आप अंदर डाल के चेक कर सकते हैं। इसको आसानी से चले जाना चाहिए, जैसा कि आप तस्वीर में भी देख रहे हैं। अगर ये ना जा रही हो और सख्त हो तो फिर आप इस कॉलर को थोड़ा ढीला कर लें। जब आप पहली दफ़ा अपने मुर्गे को ये कॉलर पहनाएंगे तो इसको पसंद नहीं करेगा, वो जम भी लगाएगा, वो कोशिश करेगा कि ये उतर जाए, लेकिन आपने कोशिश करनी है कि इसकी आदत बन जाए और वो पहने रहे। वक्त के साथ साथ आप कॉलर को एडजस्ट करते रहें। कॉलर की मदद से जब मुर्गा बोलना शुरू करेगा तो हवा कम निकलेगी, और जिसकी वजह से आवाज़ में कमी आ जाएगी। इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप मुर्गे की आवाज़ किस तरह कम कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। शुक्रिया। Somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting. There's a love that fits so perfect, it's hard to believe. There's a reason I can feel my